हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल ई टीचर में। दोस्तों आज बात करने जा रहे हैं एलडीसी भर्ती 2018 के बारे में। एलडीसी से संबंधित जो नई विज्ञप्ति जारी हो चुकी है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा, जिसमें सीधी भर्ती से संबंधित इंस्ट्रक्शन आए हैं। मॉक टेस्ट के बारे में चर्चा करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, आगे भी आपको एजुकेशन के सारे अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। 14 तारीख को आज कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा जो एक विज्ञप्ति जारी की गई, जिसमें लिखा गया है कि दूसरे चरण के लिए जो पात्र अभ्यर्थी हैं उनको सूचित किया जाता है कि आवश्यक रूप से टाइपिंग टेस्ट का शुल्क जमा करवाएं, साथ ही वेबसाइट पर जाकर जिलों की प्राथमिकता को भी भर लें। ये 14/8 को नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जिलों की प्राथमिकता क्रम नहीं भरे जाने की स्थिति में अभ्यर्थियों को रैंडमली रूप से आवंटित कर दिया जाएगा। कोई भी गृह जिला दिया जा सकता है। द्वितीय चरण के लिए पात्र अभ्यर्थियों को आवश्यक रूप से दिनांक 14/8 से लेकर 28/8 तक रात 12 बजे तक बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर जिलों की प्राथमिकता का क्रम बढ़ना जरूरी है। उसके बाद उस पर विचार नहीं किया जाएगा। ये तो एक विज्ञप्ति जारी हो चुकी है जिलों की प्राथमिकता बढ़ने के संबंध में। साथ ही जारी हो चुका है कि आपको मॉक टेस्ट के लिए भी दिशा निर्देश दिए गए हैं कि मॉक टेस्ट कैसा होगा, और लिंक खोल दिया गया है, तो उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अब बात करेंगे मॉक टेस्ट के लिए। मॉक टेस्ट के लिए आपको क्या करना है कि लॉगिन करना होगा रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर से। यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हैं। आप अपने रोल नंबर लिखित परीक्षा के अनुसार जो दिए गए थे और एप्लीकेशन नंबर डाल के मॉक टेस्ट के लिए लॉगिन कर सकते हैं। दिखाते हैं आपको कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ दिए हुए हैं कि मॉक टेस्ट हेतु अभ्यर्थी को लिखित परीक्षा के रोल नंबर व आवेदन के जो एप्लीकेशन नंबर है इससे लॉगिन करना होगा। मॉक टेस्ट के लिए हिंदी व अंग्रेजी गति परीक्षण है, उसके लिए 2-2 मिनट का समय दिया गया है प्रत्येक भाषा के लिए। अभ्यर्थी द्वारा गति परीक्षा के पैराग्राफ को निर्धारित स्थान पर ही टंकित करना आवश्यक है। गति परीक्षा में किसी भी प्रकार की फॉर्मेटिंग या परिवर्तन, लाइन स्पेसिंग हम नहीं कर सकते हैं, इसकी आवश्यकता नहीं है। इसके अलावा गति परीक्षा निर्धारित फॉन्ट में ही होगी, जिसमें परिवर्तन नहीं किया जाएगा। इसके लिए हिंदी के लिए डेवल्स 010 है और अंग्रेजी के लिए कैलिब्री फॉन्ट है, निर्धारित कर दी गई है। ये कुछ इंस्ट्रक्शन थे। अब आपको दिखाते हैं कि मॉक टेस्ट के लिए जो आपके लिए कुछ डेमो दिया गया है पर्सन, उसका भी एक वीडियो यहाँ एक फॉर्मेट दिखाते हैं जो ऑनलाइन डाला हुआ है वेबसाइट के ऊपर, कर्मचारी चयन बोर्ड वेबसाइट के ऊपर। अब दोस्तों जैसे ही हम हिंदी दक्षता परीक्षा, अंग्रेजी दक्षता परीक्षा टाइप टेस्ट के लिए मॉक टेस्ट देंगे, उसमें इस तरह का पैराग्राफ दिया हुआ है वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर जाकर हमें इसको पढ़ते हुए ध्यानपूर्वक जो भी कुछ कार्य करना है वो आगे हमें दिखाया जाएगा। जैसे कि ये पैराग्राफ हिंदी का दिया हुआ है। इस पैराग्राफ को, ये सैम्पल पेपर है एक तरह से मॉक टेस्ट के लिए। इसको पढ़ते हुए अब हमें क्वेश्चन हल करना है। जैसे कि इसमें दे दिया पहला क्वेश्चन, पहले पैराग्राफ को है वो अंडरलाइन इफेक्ट देना है, मार्क भी दिया गया है। द्वितीय पैराग्राफ को इटैलिक फॉन्ट देना है, इफेक्ट देना है। ये हिंदी दक्षता परीक्षा और प्रश्न पत्र है। ऊपर आपको दिखाया गया है कि ये पैराग्राफ का सैंपल भी दिया गया है। अब नीचे दिखाते हैं आपको इंग्लिश एफिशिएंसी टेस्ट पैराग्राफ सैंपल भी दिया हुआ है, ये लिखा हुआ है पैराग्राफ। अब पैराग्राफ के क्वेश्चन भी दिए गए हैं कैसे हल करना है इसको। जैसे कि ये दिए हुए हैं क्वेश्चन इंग्लिश एफिशिएंसी टेस्ट के अंदर, गिव बोल्ड इफेक्ट टू फर्स्ट पैराग्राफ एंड गिव अंडरलाइन इफेक्ट टू सेकंड पैराग्राफ। तो इस तरह से आपके कई क्वेश्चन आ सकते हैं पैराग्राफ से रिलेटेड और एफिशिएंसी टेस्ट से रिलेटेड। ये जो इंस्ट्रक्शन थे जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा RSM-SSB द्वारा वेबसाइट पर जारी कर दिए गए हैं। आप यहाँ जाकर ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं, तो आपकी जिज्ञासाओं का समाधान भी हो जाएगा। तो ये था राजस्थान LDC भर्ती 2018 से संबंधित संपूर्ण जानकारी जो मैंने आपको इस वीडियो में देने की कोशिश की है। आशा है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आगे भी आपको सभी तरह की न्यूज़ अपडेट्स हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। ई टीचर को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए थैंक यू।